അൽഹംദുലില്ലാഹ് അല്ലദീ അബ്ദഅ അൽ അഫ്ലാക വൽ അദീം വസ്സലാത്തു വസ്സലാമു അലാ മൻ കാന നബിയൻ വആദമു ബൈനൽ മാഇ വത്തീൻ വഅലാ ആലിഹി വഅസ്ഹാബിഹി ത്വയ്യിബീന ത്വാഹിരീൻ അമ്മാ ബഅദ് ഫഅഊദു ബില്ലാഹി മിനശ് ശൈത്വാനിർ റജീം ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا فعلى ربهم يتوكلون صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم برادران اهل سنت قابل احترام حضور دوستو അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി വബറകാതുഹു. ഹുസൂലെ ബർക്കത്ത് കെ ലിയേ ആയി ഹം ഔർ ആപ് മിൽകർ ഇൻതഹായി അദബ് ഇഹ്തിറാം ഔർ ഖുലൂസ് വ മുഹബ്ബത്ത് കെ സാത്ത് ഹമാരി ഔർ സാരി കായിനാത് കെ മർക്കസ് അഖീദത്ത് ഹുസൂർ സയ്യിദ് ആലം താജ്ദാർ ദു ആലം ഫഖ്ര് ബനി ആദം റഹ്മത്തുൽ ലിൽ ആലമീൻ സയ്യിദുൽ മുർസലീൻ ത്വാഹ വ യാസീൻ അർവാഹു നാഫിദാ ജനാബ് മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بکس پناہ میں جھوم جھوم کر بآواز بلند درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنے پڑے. اللہم صلی وسلم علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم و آلہ الکرام و ابنہ الکریم و امتہ الکریمہ بارک وسلم صلاتا و سلاما علیکہ یا رسول اللہ صلاتا و سلاما علیکہ یا حبیب اللہ. ദുറൂ ശരീഫ് പള്ളിയൻ അല്ലാഹുമ്മ സല്ലി വസല്ലിം അലാ സയ്യിദിന മൗലാന മുഹമ്മദിൻ തിബ്ബിൽ ഖുലൂബി വദവായിഹ വആഫിയത്തിൽ അബ്ദാനി വശിഫായിഹ വനൂറിൽ അബ്സാരി വളിയായിഹ വഅലാ ആലിഹി വസഹ്ബിഹി വസല്ലിം തസ്ലിമൻ ദൈമൻ അബദ. ഏക് അഹം ഔർ ജറൂരി മസ്ലാ സമാത് ഫർമാ ലേ. ചൂക്കി ഖുർബാനി കെ മൗഖേ പർ യേ അക്സർ ലോഗോ കെ സാത്ത് യേ മസ്ലാ പേശ് ആതാ ഹൈ, ഇസ്ലിയേ കൈ ലോഗ് ഇസ് സിൽസിലേ മേ ശുക്കൂക് ശുബഹാത് മേ മുബ്തലാ ഹൈ, കൺഫ്യൂഷൻ മേ ഹൈ, സവാൽ ഭീ കർത്തേ ഹൈ. അഗർ ബദൻ പർ യാ കപ്ഡേ പർ ഖൂൻ ലഗ് ജായേ ഔർ നമാസ് കാ വക്ത് ഹോ ജായേ തോ അബ് ഉസേ ക്യാ കർനാ ഹൈ? ഉസീ ഹാൽ മേ നമാസ് പഢേ യാ വോ മുക്കമ്മൽ തൗർ പർ ജാ കർകേ ഗുസ്ൽ കർകേ ഫിർ നമാസ് പഢേ? ബാത് ദരസൽ യേ ഹൈ കി ശരീഅത്തെ മുതഹറാ കി റോഷനി മേ നജാസത് ജിസേ കഹാ ഗയാ, വോ നജാസത് അഗർ ബദൻ പർ യാ കപ്ഡേ പർ ലഗി ഹൈ തോ ഉസ്കെ സാത്ത് നമാസ് പഢനാ ജായിസ് നഹീ, ക്യോകി തഹാരത് ശർത്ത് ഹൈ, ബഗൈർ തഹാരത് കെ നമാസ് ഹോഗി ഹീ നഹീ. തോ തഹാരത് മേ നജാസത് സേ പാക് ഹോനാ ജറൂരി ഹൈ. ബദൻ കാ പാക് ഹോനാ, കപ്ഡേ കാ പാക് ഹോനാ, ജഗേ കാ പാക് ഹോനാ, യേ തീനോ ശർത്ത് ഹൈ. ബദൻ ഭി പാക് ഹോ, കപ്ഡാ ഭി പാക് ഹോ, ഔർ ജിസ് ജഗേ നമാസ് പഢി ജാ രഹി വോ ജഗേ ഭി പാക് ഹോ. അഗർ കപ്ഡേ പർ നജാസത് ലഗി ഹൈ തോ കപ്ഡേ കോ മുക്കമ്മൽ തൗർ പർ ധോനാ ഭി ജറൂരി. ജിസ് ജഗേ നജാസത് ലഗി ഹൈ ഹംകോ യക്കീൻ കെ സാത്ത് മാലൂം ഹൈ കി ജിസ് ജഗഹ നജാസത് ലഗി ഹൈ ഉസ് ജഗഹ അഗർ ധുൽ ലേംഗേ തോ പൂരാ കപ്ഡാ പാക് ഹോ ജായേഗാ. ജൈസേ മിസാൽ കെ തൗർ പർ ആസ്തീൻ പർ യാ ദാമൻ പർ കഹീ പർ ഖൂൻ ലഗാ ഹുവാ ഹൈ, ഖൂൻ ഭി നജാസത് മേ സേ ഹൈ. കി ജിസ് തരഹ പേശാബ് പാഖാനാ യേ ജോ ഗന്ദഗി ഇസ്കോ നജാസത് കഹാ ഗയാ, ഇസി തരഹ സേ ഖൂൻ ഭി നജാസത് ഹൈ ഔർ ഇസ്കോ നജാസത് ഗലീസാ മേ ശുമാർ കിയാ ഗയാ. ലിഹാസാ അഗർ ഖൂൻ ബദൻ പർ യാ കപ്ഡേ പർ ലഗേ തോ ഉസ് ജഗഹ കോ ഹംനെ ധുൽ ലിയാ തോ ബദൻ ഭി പാക് ഹോ ഗയാ ഔർ കപ്ഡാ ഭി പാക് ഹോ ഗയാ. മുക്കമ്മൽ തൗർ പർ ഫിർ ഗുസ്ൽ കർനേ കി ജറൂറത് നഹീ ഹൈ, ഗുസ്ൽ കി ഹാജത് നഹീ ഹൈ. ബാദ് ലോഗ് യേ സമജ്തേ ഹൈ കി നഹീ അഭി തോ മൈനെ സബാ കിയാ ഹൈ ഔർ മൈനെ ബോട്ടി മാരാ ഹൈ ബദൻ പേ കപ്ഡേ പേ ഖൂൻ ലഗാ ഹൈ, അബ് മൈ ജബ് ഗുസ്ൽ കർകെ ആഊംഗാ തഭി നമാസ് പഢൂംഗാ. ഐസാ നഹീ, ഉസ്കെ ലിയേ ഗുസ്ൽ കർനാ ജറൂരി നഹീ, നജാസത് കോ ദൂർ കർനാ ജറൂരി ഹൈ. അഗർ നജാസത് ദൂർ ഹോ ഗൈ ഔർ പഹലേ സേ ബാവജൂ ഹൈ തോ ഉസ്കെ സാത്ത് വോ നമാസ് പഢ് സക്താ ഹൈ, ഔർ അഗർ വുസൂ നഹീ ഹൈ തോ വുസൂ കർ ലേ ഫിർ നമാസ് പഢ് സക്താ ഹൈ. തോ കപ്ഡേ പർ നജാസത് ലഗ്നേ കാ യേ മസ്ലാ കെ അഗർ കപ്ഡേ പർ നജാസത് ലഗി ഹൈ തോ നജാസത് കോ ദൂർ കർനാ ജറൂരി ഹൈ. അബ് ഇസ്മേ ഏക് മസ്ലാ യേ ഭി ഹൈ, കിത്നി നജാസത് മുആഫ് ഹൈ, കിത്നി മിഖ്ദാർ മുആഫ് ഹൈ ഔർ കിത്നി നജാസ് കിത്നി മിഖ്ദാർ പർ ധോനാ വാജിബ് ഹൈ. അഗർ ഏക് ദിർഹം സേ കം ഹൈ, ഏക് ദിർഹം കി മിഖ്ദാർ യേ ഹതേലി കാ യേ ജോ ദർമിയാനി ഹിസ്സാ ഹൈ, പാനി ഡാലേ തോ ജിത്നി ഹിസ്സേ പേ റുക്താ ഹൈ
ये समझ लीजिए पुराना जो एक रुपये का सिक्का होता था इतनी मकदार ये एक दिरहम के बराबर है, तो अगर उससे कम है तो शरान वो मुआफ़ है, यानी धो ले तो बेहतर है, लेकिन उसी हाल में अगर नमाज पढ़ भी लिया तो उसकी नमाज हो जाएगी, नमाज उसकी फासिद नहीं हुई, नमाज हो जाएगी। और अगर एक दिरहम या उससे ज़्यादा है तब तो धोना वाजिब है, बग़ैर धोए हुए अब नमाज नहीं हो सकती, उसे धो करके ही नमाज अदा करना होगा। तो इस मसले को अच्छी तरह से याद रखें कि कभी कभी एक कतरा लग गया खून का या पेशाब का, एक कतरा लगा हुआ है और हमको मालूम है कि यहाँ पर लगा है, तो ऐसी सूरत में उसको धुल लें और धुल के अच्छी तरह से उस जगह को निचोड़ दें तो वो पाक हो गया। अब इसमें भी पाक करने के मुतालिक फुकहाए किराम ये फरमाते हैं कि उसकी पाकी के लिए 3 मरतबा निचोड़ना ज़रूरी है, कि जैसे आपने उसको अच्छी तरह से धुल लिया, ऐने नजासत दूर हो गई, अब फिर उस पर पानी डाल के अच्छी तरह से उसको निचोड़ दे, फिर थोड़ा पानी डालें फिर निचोड़ दें, फिर पानी डालें निचोड़ दें, 3 मरतबा आपने उसको निचोड़ दिया तो वो कपड़ा मुकम्मल पाक हो गया। अब पूरे कपड़े को धोना भी ज़रूरी नहीं, लेकिन अगर पूरे कपड़े पर मुख्तलिफ जगहों पर नजासत लगी है, एक जगह नहीं कई जगह लगी है, और सब इकट्ठा करते हैं तो वह एक दिरहम से जायद है, तो अब मुकम्मल पूरा कपड़ा ही धुल लेना बेहतर है, क्योंकि अलग अलग जगहों पर जहाँ जहाँ लगी है अगर धोना मुमकिन नहीं तो पूरा कपड़ा धुल लें। लेकिन अगर ऐसी जगहों पर है कि उन जगहों पर हम धुल सकते हैं तो उन जगहों पर धुल करके 3 मरतबा निचोड़ लिया तो कपड़ा पाक हो गया और उस कपड़े को पहन करके नमाज पढ़ सकते हैं। बदन पर भी अगर नजासत लगी तो उस नजासत को पानी से धुल लिया तो अब पूरा बदन पाक हो गया, गुस्ल करना ज़रूरी नहीं। अभी भी बाज़ लोग ये समझते हैं कि अगर जैसे हाथ पर या बदन के किसी हिस्से पर अगर पेशाब लग गया, जैसे बच्चे को उठाए बच्चे ने पेशाब कर दिया या कपड़े पर या बदन पर लग गया, तो अब सोचते हैं कि नहीं पूरा गुस्ल करेंगे तभी पाक होंगे, इसके लिए गुस्ल की हाजत नहीं है, गुस्ल की ज़रूरत नहीं। जिस जगह पर वो पेशाब या खून या जो नजासत लगी है उसको दूर कर लिए, उसको पाक कर लिए, तो अब उसी हाल में फिर वुज़ू करके नमाज पढ़ सकते हैं। एक और मसला ये भी समाप्त फरमा लें कि आजकल आम तौर पर हमारे नौजवानों में एक आदत बनी हुई है कि हाथ में या गले में चैन पहनना, मर्दों के लिए चैन पहनना ये हराम है, नाजायज़ है, गुनाह कबीरा है, इसलिए कि ये जीनत में शुमार है और मर्दों के लिए जीनत हराम है, औरतों के लिए जायज़ है। तो वो आजकल अक्सर नौजवानों में एक फैशन बना हुआ है कि वो गले में चैन पहनते हैं, हाथ में वो कड़ा या चैन पहने रहते हैं। पता नहीं ये कब से ये ईजाद हुई, मैंने सुना है कि किसी फिल्मी हीरो ने किया था तो आज के सारे नौजवान उसको अपना रहे हैं, जबकि हाथ में या गले में चैन पहनना ये सख्त नाजायज़ है, इससे वो परहेज़ करें। और इस हाल में अगर नमाज पढ़ेगा तो नमाज मकरूह तहरीमी वाजिबुल इआदा, नमाज का दोहराना वाजिब होगा। इसलिए तमाम नौजवानों से मैं गुजारिश करूंगा कि अपने गले में या हाथ में इस तरह की चैन अगर पहने तो वो निकाल दें, कोई भी चैन चाहे वो सोने की हो, चांदी की हो, तांबे पीतल की हो, सारी चैन निकाल दें, इसलिए कि मर्द के लिए वो चैन पहनना जीनत है, जीनत मर्द के लिए हराम है। औरतों के लिए भी जो इसकी इजाज़त है वो सिर्फ सोने चांदी की इजाज़त है, सोना चांदी दो ही धात के जेवर वो पहन सकती हैं, और उसके अलावा तांबा पीतल लोहा इसके अलावा जो भी धात है इन्हें सोने चांदी के अलावा उसकी चैन या कोई जेवर पहनना उनके लिए भी नाजायज़ है, उससे नमाज मकरूह तहरीमी होती है। बहुत सारी ख़वातीन जो इमिटेशन ज्वेलरी पहनते हैं कि जो सोने चांदी का जेवर नहीं है बल्कि वो किसी दूसरी धात का है या तांबे पीतल का है, तो उसको पहनना भी उनके लिए नाजायज़ है। सिर्फ सोना और चांदी के ही जेवर औरतों के लिए जायज़ हैं, बाकी दूसरी धात के जेवर औरतों के लिए भी नाजायज़ हैं। अंगूठी औरतों के लिए जायज़ है, मर्दों के लिए सिर्फ और सिर्फ चांदी की अंगूठी। बहुत सारे आजकल जो अंगूठी पहनते हैं कोई तांबे पीतल लोहा वगैरह की भी अंगूठियाँ पहनते हैं, ये भी सख्त हराम है। और इस सिलसिले में तो साफ सरीह हदीस भी मौजूद है, एक मरतबा एक शख्स आए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में, उनके हाथ में वो लोहे की या तांबे की अंगूठी थी, सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी सख्त नफ़रत का इजहार फरमाया, हुजूर ने फरमाया
मैं देख रहा हूं तुम्हारे हाथ में जहन्नमियों का लिबास है, यानी ये जहन्नमियों का है तरीका है, लिहाजा हुजूर ने फरमाया उसको निकाल करके फेंक दो। इसी तरह से किसी भी धात की अंगूठी सिवाय चांदी के मर्द के लिए नाजायज है, हराम है, उससे परहेज करें। अगर चांदी की अंगूठी पहनना है तो सिर्फ और सिर्फ 4.5 माशा ग्राम के अतबार से तकरीबन 4-4.25 ग्राम ये मकदार है वो अंगूठी पहन सकता है, वो भी एक नग की हो, उसमें कई नग नहीं होना चाहिए, एक नग हो, लिहाजा उसके लिए जायज़ है। बाकी जो दूसरे धात के बहुत सारे लोग पहनते हैं, और इसमें भी एक बहाना ये है, कुछ लोग ये कहते हैं कि फलां मज़ार से हम लेके आए, फलां आस्थाने से लेके आए, फलां पीर साहब ने दिया है, फलां खादिम साहब ने दिया है, लिहाजा इसको इसके लिए हम पहन रहे हैं। शरीयत से बढ़कर के कोई खादिम कोई पीर नहीं हो सकता, इसलिए कि अल्लाह के रसूल सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ला ताअत लिमखलूकिन फी मासियतिल खालिक, अल्लाह की नाफरमानी में किसी मखलूक की इताअत नहीं की जाएगी, किसी भी मखलूक की इताअत अल्लाह की नाफरमानी में नहीं की जाएगी। लिहाजा जिसको शरीयत ने मना किया है, नाजायज़ तो हराम करा दिया, उसको हरगिज़ हरगिज़ अपनाना जायज़ नहीं है, किसी ने भी कहा हो तो उसको नहीं मानना चाहिए। तो जो लोग अंगूठियाँ पहनते हैं, अगर तांबे पीतल वगैरह की है तो उसको फ़ौरन वो निकाल करके कहीं पर उसको दे करके उसकी जो कीमत हो सकती हासिल कर लें, लिहाजा इसे ज़ाया भी न करें, लेकिन हरगिज़ हरगिज़ पहनने की कोशिश न करें। सिर्फ चांदी की 4.5 माशा तक इजाज़त है, उसको पहन सकते हैं। दुरूद पाक पढ़ लें, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन तिब्बिल क़ुलूब व दवाइहा व आफियतिल अब्दान व शिफाइहा व नूरिल अबसार व ज़ियाइहा व अला आलिही व सहबिही व सल्लम तस्लीमन दाइमा अबदा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बेपनाह फजल व करम है कि अल्लाह ताला के खुसूसी फजल व करम से अल्हम्दुलिल्लाह हमारी तमाम कुर्बानियाँ अच्छे तरीके से अदा हुई। आम तौर पर पूरे हिंदुस्तान में सारे मुसलमानों ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए बारगाह खुदावंदी में ये अज़ीम इबादत अदा की। हालांकि हालात तो मुख्तलिफ इलाक़ों में ऐसे करबनाक हालात हैं कि मुसलमान खौफज़दा तो हैं, लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि इबादत में कोई रुकावट नहीं हुई, तकरीबन सब जगह कुर्बानी की इबादत अदा होती रही। हम ये दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें इसी तरह से इस मुल्क हिंदुस्तान में अल्लाह ताला की इबादत बंदगी अदा करने की हमें आज़ादी मिलती रहे। अल्लाह तबारक ताला उन लोगों को भी हिदायत अता फरमाए जो इस सिलसिले में रुकावट पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं, अल्लाह ताला उन्हें हिदायत नसीब फरमाए। कुर्बानी की एक अजीम इबादत अदा करके फारिग हो गए, लेकिन यहीं से एक पैगाम भी हमें अपने ज़हन व दिमाग में रखना होगा, क्योंकि कुर्बानी कोई एक मामूली रस्म नहीं है, कुर्बानी एक बहुत बड़ी इबादत है। जबकि सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इसकी एक असल बुनियादी वजह बयान फरमा दी कि जब पूछा गया रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे तो हुजूर ने इरशाद फरमाया, सहाबा इकराम ने पूछा, मा हादिहिल उदाही या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह ये कुर्बानियाँ क्या हैं? तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, हादिही सुन्नत अबीकुम इब्राहीम, ये तुम्हारे बाप हजरत इब्राहीम की एक सुन्नत है। सुन्नत कहा गया यानी एक तरीक़ा है, एक अदा है जो अल्लाह तबारक तआला की बारगाह में मकबूल हो चुकी और क़यामत तक के तमाम मुसलमानों को उस पर अमल करने का हुक्म दे दिया गया। तो आज सारे मुसलमान अल्लाह ताला के इस हुक्म पर अमल करते हुए इस कुर्बानी को, इस कुर्बानी जैसी अजीम इबादत को अदा करने की कोशिश करते हैं, लेकिन साथ साथ अपने ज़हन व दिमाग में इसका जो अजीम फ़लसफ़ा है उसको अपने ज़हन व दिमाग में रखना होगा। मैंने ईद उल अज़हा के मौके पर भी इसकी तरफ तवज्जो दिलाई थी और इशारा दिया था। इसी मफहूम से मुत्तसिल, इसी मफहूम से ताल्लुक़ रखने वाली एक कुरान करीम की आयत मैंने आपके सामने तिलावत की है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाता है, इन्नमल मुअमिनून अल्लदीन इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत क़ुलूबुहुम, मोमिन वही हैं कि अल्लाह का ज़िक्र उनके सामने किया जाए तो उनके दिल खौफ ज़दा हो जाएँ।
उनके दिलों में अल्लाह का खौफ पैदा हो जाए, जब अल्लाह की याद आ जाए, अल्लाह का जिक्र हो, अल्लाह का नाम लिया जाए, तो उनके दिलों में एक खौफ पैदा हो जाए, एक डर पैदा हो जाए, उनके दिल दहल जाएं कि अल्लाह अल्लाह। कुरान करीम की इस आयत में दो चीज़ें मोमिन की निशानी और अलामत बयान फरमाई गई। एक तो ये है कि अल्लाह का जिक्र हो तो उनके दिलों में एक खौफ सा पैदा हो जाए, एक बहुत ही रोब पैदा हो जाए। वइदा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना, और उनके सामने उसकी आयतें पढ़ी जाएं तो उनका ईमान बढ़ जाए, उनके ईमान में इजाफा हो जाए। अब यहाँ दो निशानियाँ मोमिन की अल्लाह की अल्लाह ताला ने फरमाई, इन्नमल मोमिनून। अरबी ग्रामर के अतबार से, अरबी कवानीन के अतबार से लफ्ज़ इन्नमा वहाँ पर जिक्र होता है जहाँ हसर का माना पैदा करना होता है, यानी ये बताना है कि मोमिन तो वही हैं जिनके अंदर ये दो चीज़ें पाई जाएं। इस तरह से मोमिनों की सिफात कुरान पाक में अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ मकामात पर बयान फरमाई, तो उनमें से ये दो खास सिफतें यहाँ पर जिक्र फरमाई। मोमिन वही हैं इज़ा ज़िक्रल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम, उनके दिल डर जाएं, उनके दिल में अल्लाह का खौफ पैदा हो जाए, उनका दिल मरऊब हो जाए, और उनके दिल में एक ऐसी अल्लाह ताला की मोहब्बत वाली मोहब्बत वाला खौफ पैदा हो जाए कि फिर वो अपने हर मामले में गौर करने लग जाए, फिक्र करने लग जाए कि मेरा रब क्या चाह रहा है और मैं क्या कर रहा हूँ। ये खौफ है। खौफ दो तरह का होता है, डर दो तरह का होता है। एक खौफ तो वो है किसी बुरी चीज़ को देख करके भी इंसान खौफ करता है, जैसे चोर को देख करके इंसान डरता है, सांप बिच्छू को भी देख करके इंसान खौफ करता है, डरता है। तो यहाँ जिस खौफ का अल्लाह ने जिक्र फरमाया, क्या यही वो खौफ है कि जैसे एक सांप को देखकर, शेर को देखकर, बिच्छू को देखकर, मूजी जानवर को देखकर या किसी मूजी इंसान को देख करके इंसान डर जाता है, शैतान से डरता है, जिन से डरता है, तो क्या यही डर यही खौफ अल्लाह के लिए भी हो? हरगिज़ नहीं। ये खौफ अलग है, मगर अल्लाह तबारक तआला का जिक्र जब हो और वो खौफ जो पैदा हो जिसके बारे में अल्लाह ने फरमाया मोमिन की निशानी है, वो ये है कि उसका रोंगटा रोंगटा बिल्कुल ही कांप जाए, थर्रा जाए कि मेरा रब क्या है और मैं क्या कर रहा हूँ, मेरे रब ने मुझे क्या हुक्म दिया और मैं क्या कर रहा हूँ। ये खौफ जिसके अंदर पैदा हो जाए तो वही ईमान की एक बहुत बड़ी अलामत है, ईमान की एक बहुत बड़ी निशानी है। इसीलिए बुजुर्गाने दीन ने फरमाया कि अगर किसी को अल्लाह का जिक्र सुनने के बाद उसके अंदर हैबत न पैदा हो, खौफ न पैदा हो, उसका बदन न थर्राए, तो समझ जाओ कि फिर उसके अंदर ईमान बहुत कम हो गया है, ईमान रुखसत होने के करीब हो गया है, ईमान बिल्कुल ही कम हो गया है। अब उसे अपने ईमान को ज्यादा करने के लिए आगे इरशाद हुआ, वइदा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ियादतहुम ईमाना, उनके ईमान के इजाफे के लिए कुरान की आयतें तिलावत की जाएं, कुरान उनके सामने पढ़ करके तिलावत किया जाए, उनके सामने कुरान सुनाया जाए, तो उनके दिलों में और मजीद अल्लाह पर ईमान बढ़ता चला जाए। ये कैफियत ईमान वालों के अंदर होनी चाहिए। मोहतरम हज़रात, कुरान करीम की सूरह अनफाल की आयत है, सूरह अनफाल की आयत है, अल्लाह तबारक तआला ने यहाँ ख़ास तौर पर एक अजीम पैगाम पेश फरमाया है कि मोमिन अगर हो, वाकई अगर ईमान वाले हो करके ज़िंदगी गुजारना चाहते हो, तो अपने अंदर ये दो सिफतें पैदा करो, इसलिए कि इन दो सिफतों से अल्लाह ताला की बारगाह में तुम्हारा ईमान भी मकबूल होगा और तुम्हारा हर अमल मकबूल होगा। इसका एक बहुत बड़ा फ़ायदा यह होगा, सबसे बड़ा फ़ायदा यह होगा कि जिसके अंदर ये खौफ पैदा हो जाए अल्लाह के जिक्र से, अल्लाह के नाम से और अल्लाह के तस्करे से, तो फिर उसका कदम कभी किसी गुनाह की तरफ उठ नहीं सकता। जहां अगर कोई बुराई का कोई माहौल नजर आए, या कोई शिर्क का माहौल नजर आए, कुफर का माहौल नजर आए, या कोई बुरी बात सामने आ जाए, तो खुद ब खुद उसका दिल कांप जाता है कि मैं तो अल्लाह का बंदा हूं, मुझे तो अल्लाह ने इसे रोका है, मुझे रब ने इसे दूर रखने का हुक्म फरमाया है, तो खुद ही उसका दिल उसको मलामत करके वहां से उसे दूर ले जाने की कोशिश करेगा। और जिसका दिल
बुराइयों को देखने के बाद, गुनाहों को देखने के बाद उन गुनाहों की तरफ लपक रहा है, समझ जाओ अब उसके अंदर अल्लाह का खौफ नहीं रह गया है, अल्लाह का डर नहीं रह गया है। तो अल्लाह का ये खौफ हमारे दिलों में पैदा होना ज़रूरी है कि जब अल्लाह का नाम आ जाए तो वो अल्लाह ताला इशाद फरमाता है वजिलत कुलूबुहुम, वज्र कहते हैं कि बिल्कुल जैसे थर्रा जाए, कांप जाए। आज हम खुद अपने दिलों को टटोल करके देखें क्या वाकई हमारे अंदर ये कैफियत है। दिन भर में 5 वक्त अल्लाह अकबर की अजान की आवाज आती है लेकिन कभी हमारा दिल कांपता नहीं है, दिल के अंदर वो थर्राहट और कांपकपी नहीं होती है। यही वजह है कि अल्लाह का नाम सुनने के बावजूद अल्लाह की बारगाह में बंदा आना नहीं चाहता है। अगर उसके अंदर ये खौफ पैदा हो जाए तो फिर वो अल्लाह की बारगाह में आने के लिए बहुत तेजी से आएगा, कदम उसके तेजी से अल्लाह की बारगाह की तरफ बढ़ेंगे। इसीलिए अल्लाह ताला ने यहां पर खास तौर पर इशारा फरमाया कि जब अल्लाह का जिक्र हो तो उसका दिल कांप जाए। तो आज एक बार नहीं, दो बार नहीं, 5 मरतबा हमारे कानों तक अल्लाह के जिक्र की आवाज आती है, सदा पहुंचती है। और कान में सिर्फ आवाज नहीं बल्कि आवाज दिल में पहुंचती है और हम ये बात महसूस करते हैं कि अजान हो रही है। अल्लाहु अकबर, अजान का तो मामला इतना अजीम है। हमारे आका रसूल ग्रामी वकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इशारा फरमाते हैं जब अजान हो तो बिल्कुल खामोश हो जाओ, खामोशी के साथ उसे सुनो, सारे काम काज छोड़ दो, इसलिए कि कोई और तज़किरा नहीं बल्कि अल्लाह का जिक्र हो रहा है, रब का जिक्र बुलंद हो रहा है और पूरे नशर किया जा रहा है। और इस अजान पर खामोशी का हुजूर ने यहां तक हुक्म फरमाया कि अगर कोई काम भी कर रहे तो उसको रोक करके खामोशी के साथ सुनो, इसलिए कि अल्लाह तबारक तआला की उस बारगाह की तरफ बुलाने की सदा अजान की आवाज पर जो खामोश हो जाता है अल्लाह ताला उसके दिल में ईमान का इजाफा फरमाता है। और इसके बरक्स सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया अगर कोई अजान सुनने के बाद भी खामोश नहीं होता है, बातों में मसरूफ है, जैसा कि आजकल देखा जाता है बातें कर रहे हैं, अजान हो रही तो उनको कोई परवाह नहीं है, कोई फिक्र नहीं है, बातों में लगे हुए हैं, गपशप में लगे हुए हैं, कामकाज में लगे हुए हैं, तो किस चीज का ईमान रह गया है? कौन सा ईमान आज हमारे अंदर मौजूद है? ईमान की कैफियत तो यह है कि सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इशारा फरमाते हैं कि अगर अजान की आवाज कानों तक पहुंच रही है खामोश हो जाओ, और अगर तुम बातों में मसरूफ हो गए तो अंदेशा है कि तुम्हारा खात्मा ईमान पर नहीं होगा, ईमान पर खात्मा न होने का अंदेशा है, डर है। और मुसलमान को तो इससे और ज्यादा खौफ महसूस करना चाहिए, कहीं अगर ईमान पर खात्मा नहीं हुआ तो जिंदगी भर के सारे अमाल बेकार हो गए, सब अमाल जाया हो गए। इसलिए सदाए अल्लाहु अकबर हमारे कानों तक अगर पहुंचे तो फौरन हम उसकी तरफ तवज्जो करें, पूरी गौर पूरी तरह से सुने और अजान का जवाब भी दें, क्योंकि यहाँ किसी और का नहीं, अल्लाह का जिक्र हो रहा है, अल्लाह के रसूल का जिक्र हो रहा है, नमाज की तरफ बुलाया जा रहा है। इसीलिए तो अजान की तकमील के बाद यानी अजान मुकम्मल होने के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते जो दुआ की जाती है वो दुआ भी अल्लाह की बारगाह में कबूल होती है। उन लोगों के लिए जो खामोशी के साथ अल्लाह के खौफ से थर्राते हुए सुनते हैं फिर उसके बाद अजान का जवाब भी देते हैं तो अल्लाह की बारगाह में वो जो दुआ करते हैं अल्लाह ताला उनकी दुआ सुन लेता है, उनकी दुआ अल्लाह कबूल फरमा लेता है। क्योंकि यहाँ अल्लाह ताला के इस फरमान पर अमल हो रहा है इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम, जब अल्लाह का जिक्र हो तो उनके दिल डर जाएं। तो सदाए अल्लाह अकबर अगर बुलंद हो, आवाज आ रही हो तो सारे काम काज छोड़ दें। मगर अफसोस सद अफसोस आज घरों का हाल इतना बिगड़ चुका है कि अगर TV ऑन है अजान भी सुनते हैं तो कुछ कुछ ऐसे हैं कि जो अजान के वक्त बंद कर देते हैं, वरना अक्सर तो ये है साउंड कम कर दिए और देखने में मसरूफ हैं। ये ईमान है आज मुसलमानों का, अल्लाह का जिक्र हो रहा है, अजान की आवाज घरों तक पहुंच रही है, कानों तक सदाए अल्लाह अकबर बुलंद हो पहुंच रही है, मगर उसके बावजूद दुनियादारी में और फिल्म देखने में इतने मसरूफ हैं कि उन्हें शौक अल्लाह के जिक्र को सुनने का नहीं है बल्कि एक मजबूरी में गोया सुन रहे हैं, एक मजबूरी है जैसे कि हमने बंद कर दिया है। बल्कि बच्चों को भी यही जहन दिया गया है, इसलिए बच्चे भी बड़ी मजबूरी में उसको थोड़ा ऑन कर बंद करते हैं, फिर उसके बाद सुनने लगते हैं, फिर देखने लगते हैं। माज़ल्लाह रब्बिल आलमीन, ये ईमान की सबसे बड़ी कमजोरी है।
یہ ایمان کی نقاط ہے، یہ ایمان کی روح کے مردہ ہو جانے کی علامت ہے کہ جب صدائے اللہ اکبر بلند ہو جائے اور اس کے باوجود ہمارے دلوں میں خوف نہ پیدا ہو تو پھر ہم کسی لائق نہیں ہیں کہ ہم احتجاج کر سکیں کہ ہمارا ایمانی حق ہمیں ادا کیا جائے اور ہمیں مکمل طور پر فخر کے ساتھ زندگی گزارنے کا موقع دیا جائے. آج دنیا میں مسلمان ذلیل ہو رہا ہے، آج پوری دنیا مسلمانوں کو ذلیل و رسوا کرنے میں لگی ہوئی ہے، حقوق چھینے جا رہے ہیں، تو اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اللہ اکبر کے ذکر کی بنیاد، ذکر کو سننے کے بعد بھی ہمارے دلوں میں خوف نہیں پیدا کیا. یعنی گویا بہت ہلکے سے ہم نے اللہ کا ذکر لے لیا اور کرنا شروع کیا ہے، جس کی وجہ سے اللہ کی رحمت روٹھ گئی ہے، رحمت الہی سے بہت دور ہو گئے اور ایمان رخصت ہونے کے قریب ہے. اسی لیے بزرگان دین فرماتے ہیں جب بندے مومن کا ایمان کمزور ہو جاتا ہے تو اللہ کی رحمت دور ہوتی ہے، پھر اس کے بعد ظالم اس پر مسلط ہو جاتے ہیں، ظالموں کی حکومت قائم ہوتی ہے، ظالم اس کو اپنے ظلم کا نشانہ بناتے ہیں اور ہر طرح سے انہیں تباہ و برباد کرنے کی کوشش میں لگے ہوتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ آسمانی قہر بھی نازل ہونا شروع ہو جاتے ہیں. یہ آسمانی قہر ہی ہے جو ہر جگہ سیلاب کی شکل میں نظر آ رہے ہیں، یہ آسمانی قہر ہے اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے کہ اب بھی بیدار ہو جاؤ، اب بھی ہوش میں آ جاؤ، اب بھی تم تیار ہو جاؤ اللہ تعالیٰ کے ذکر کے لیے، رب کی بارگاہ میں آنے کے لیے. لیکن اس کے باوجود بھی آج بھی مسلمانوں میں بیداری نہیں پیدا ہو رہی. آج اگر بیداری ہے تو صرف اور صرف دولت کے لیے بیداری ہے، صرف اور صرف سیاست کے لیے بیداری ہے، کرسی اور اقتدار کے لیے بیداری ہے. لہذا میں کھل کر کے عرض کرنا چاہتا ہوں، یہ سیاست، یہ کرسی، یہ اقتدار صرف دنیا میں رہ جانے والی چیزیں ہیں. لہذا اللہ کی بارگاہ میں اگر کوئی مقبول چیز ہے تو وہ ایمان ہے اور ہمارے نیک اعمال ہیں. ایمان کی کیفیت اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہے، تقوی اور پرہیزگاری کی کیفیت اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہے. ہم کس خوش فہمی میں مبتلا ہیں کہ سیاست کی بنیاد پر یا اقتدار اور کرسی کی بنیاد پر ہمارے لیے حالات سازگار ہو جائیں گے اور ہمارے حقوق مل جائیں گے، یہ خوش فہمی میں مبتلا ہیں. بلکہ یہ بہت بڑی ہماری غلط فہمی ہے، بہت بڑی غلط فہمی ہے. اس لیے کہ آپ خود بھی تجربہ کر کے دیکھ لو، آج سے کئی سو سال پہلے، 1400 سال پہلے کی بات عرض کر رہا ہوں، اگر پچھلی زندگی ہم دیکھتے ہیں تو وہاں سیاست اور اقتدار کے لیے نہیں بلکہ ایمان کے لیے وہ کوشاں رکھتے تھے. اللہ تعالیٰ نے انہیں ایسی عزت کی زندگی عطا فرمائی کہ جدھر جاتے ہیں کامیابی ان کے قدم چومتی نظر آتی ہیں. لیکن جیسے جیسے دنیا طلبی کے لیے، اقتدار کے لیے لڑنے مرنے اور احتجاج کرنے لگے تو اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے عزت اب ہمیں نہیں مل رہی ہے. لہذا اسی عزت رفتہ کے لیے اگر ہمیں کوشش کرنا ہے تو اپنے ایمان کو مضبوط کریں، ایمانی کیفیت کو اپنے اندر پیدا کریں. تو اس میں سے ایک کیفیت جو میں نے قرآن کریم کی روشنی میں عرض کی ہے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے مومن وہی ہیں کہ جب اللہ کا ذکر ہو تو ان کے دل ڈر جائیں، ان کے دلوں میں ایک خوف سا پیدا ہو جائے، ایک بہت ہی زیادہ ہیبت اور رعب پیدا ہو جائے. آئیے میں اس کی ایک مثال اور اس کا نمونہ آپ کے سامنے پیش کروں تو آپ کو یقین ہو جائے کہ کیسا خوف ہونا چاہیے. حضرت سیدنا بایزید بستامی رضی اللہ عنہ، جن کا نام آپ نے سنا ہوگا، بڑے مشہور اللہ کے ولی ہیں، بزرگ ہیں، ان کا عالم یہ تھا کہ نماز کے لیے مسجد کی طرف آتے تھے تو مسجد کے دروازے کو پکڑ کر کے کانپتے ہوئے روتے ہوئے عرض کرتے تھے، مولا میں اس لائق نہیں ہوں کہ تیری بارگاہ میں حاضر ہو جاؤں، مجھے معاف کر دے اے اللہ، پھر میں تیرے مقدس گھر میں قدم رکھوں گا. اللہ اکبر، اللہ کے ولی جو اللہ کے ذکر کے لیے، چونکہ اب نماز ایک اللہ کا ذکر ہی ہے، اللہ کی عبادت ہے، اس کے لیے اندر جانا چاہتے ہیں مگر دروازے کو پکڑ کر کے روتے ہیں اور گڑگڑاتے ہیں، اللہ میں اس لائق نہیں ہوں، اللہ تو میرے دل میں اپنا وہ خوف پیدا کر دے اور مجھے معاف کر دے. یہ ان کی ادائیں آج ہمارے لیے نمونہ عمل ہیں. آج ان اداؤں کو صرف اور صرف ایک کہانی کی طور پر سننا شروع کر دیا ہے لوگوں نے، کہ مقررین اور خطبہ کہانیوں کی طرح سے قصے واقعات بیان کرتے ہیں. لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ پرانی کہانیاں ہیں، بس ایسے ہی سنو. اپنے اندر وہ کیفیت پیدا کرو، اپنے اندر وہ صفت پیدا کرو. اس لیے کہ جب تک مومن کے اندر یہ صفت پیدا نہیں ہوگی اس وقت تک بارگاہ الہی میں ایمان مقبول اور معتبر نہیں ہوگا. اس لیے یہاں دو صفتیں آج میں نے عرض کی ہیں، انشاءاللہ پھر موقع بموقع ان ساری صفتوں کو آپ کے سامنے لانے کی سعادت حاصل کروں گا. مومن وہی ہے
کہ اللہ کے ذکر اس کا اس کا دل کانپ جائے، اللہ کے ذکر کے لیے اس کا دل لرز جائے اور اس کے اندر ایک ایسا خوف پیدا ہو جائے کہ ساری چیزیں چھوڑ کر کے پھر وہ اللہ کی عبادت کے لیے پہنچ جائے۔ تو جب صدائے اللہ اکبر بلند ہو تو پھر ہمیں اس آواز پر لبیک کہتے ہوئے رب کی بارگاہ میں آنے میں کوئی چیز رکاوٹ نہ بنے، بلکہ سیدھے اللہ کی بارگاہ میں آنے کی عادت پیدا ہو جائے، انشاءاللہ ہمارا ایمان بھی تکمیل کے قریب ہوگا اور ساتھ ہی ساتھ ایمانی برکتیں ہمیں حاصل ہوتی رہیں گی۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو وہ کیفیت جو اللہ نے اپنے محبوب بندوں کو عطا فرمائی ہمیں بھی عطا فرما دے۔ یا ارحم الراحمین، یا اللہ تیرے ذکر پر ہمارے دلوں میں خوف اور ہیبت پیدا فرما دے، یا اللہ تیری مقدس بارگاہ میں حاضر ہونے کا ہمارے اندر شوق پیدا فرما دے۔ یا الہ العالمین، ایمانی حرارت، ایمانی کیفیت، ایمانی روح عطا فرما اور اسی پر ہمیں خاتمہ نصیب فرما۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی سیدنا مولانا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔